talk less about that place. Cheers. Let's get started. I've applied this Be Blunt ka Hot Shot Heat Protectant Hair Mist and this Matrix Biolage ka Serum. Please avoid the mess behind. मैं रेडी हो रही हूँ और इसी तरह से रेडी होती हूँ मैं सब कुछ फैला के. तो आई एम गोना सिंपली स्ट्रेट माय हेयर. मुझे और कुछ ज़्यादा हेयर स्टाइल्स आती नहीं, सिंपल हेयर स्टाइल ही रखती हूँ. हेयर स्ट्रेट करते हुए तो आप लोगों ने मुझे बहुत बार देखा होगा, तो आप इसको टाइम लैप्स पे देख लो. You know, I want a little bit of volume, so I'm gonna curve it a little here. But yahan pe kahin bhi rukna nahi hai, warna wahan pe dark pad jayega straightener ka. So just slide it like so, and you get that a little bounce over here. You can see. Now let's start the makeup. Maine hair straight kar liya hai, aur ab chaliye karte hain shuru makeup. Now firstly, I'm gonna apply this serum from Kiehl's. Anniversary hai, so बस एक्सपेंसिव कर लेंगे. तो इस तरफ मिरर है, तो मैं इधर देख के करूंगी. ओके, कुछ कुछ सीरम लगाने से आपका बेस बहुत ही अच्छा लगता है, ग्लोई हो जाता है. तो एक अच्छा सा सीरम लगाओ जो आपके फेस को सूट करे. जरूरी नहीं कि आप इतना एक्सपेंसिव लगाओ, बट या डू अप्लाई अ सीरम बिफोर मेकअप. मैंने ये ड्रेस बाय द वे मीशो से ली है. अगर आप चाहोगे तो मैं इसका लिंक दे दूंगी, बट फॉर दैट यू हैव टू कमेंट. नेक्स्ट आई एम गोना अप्लाई दिस प्राइमर फ्रॉम स्विस ब्यूटी. आई एम गोना अप्लाई अनदर प्राइमर. दिस इज अ वेरी लाइट वेट प्राइमर. मैं जल्दी अभी तैयार होने वाली हूँ, क्योंकि आई एम द होस्ट टुडे. आई डोंट वॉन्ट टू गेट लेट. नेक्स्ट स्ट्रोक क्रीम फ्रॉम मैक इन पीच. अगर आप कोई भी पार्टी फंक्शन में जा रहे हो तो आप जरूर एक स्ट्रोक क्रीम अप्लाई करो, उससे आपका बेस बहुत सुंदर लगेगा. यू विल लुक लाइक यू आर ग्लोइंग फ्रॉम द दिन. मैंने अपना पूरा बिफोर पार्टी स्किन केयर एंड हेयर केयर एंड एवरीथिंग शूट किया है. उसका शॉट या तो आ चुका होगा या आने वाला होगा मेरे चैनल पे. स्मैश बॉक्स प्राइमर वाटर. ऑल दिस फॉर योर मेकअप टू मेक इट लास्ट लॉन्ग ओनली. हमेशा मेकअप तो नहीं करती हूँ, बट यार जब पार्टी फंक्शन होते हैं तो आई डू दिस. इसे थोड़ी देर आपको अपने स्किन में सिंक इन होने दो, एंड तब तक मैं अपना ब्यूटी ब्लेंडर वॉश करके आती हूँ. मैंने ब्यूटी ब्लेंडर वॉश कर लिया है, इसे अच्छे से स्क्वीज आउट कर दो, इसमें वाटर नहीं होना चाहिए. नाउ आई एम गोना यूज दिस फाउंडेशन फ्रॉम एस्टेल ऑर्डर. ये मेरा फेवरेट फाउंडेशन है. मैंने अपने वेडिंग्स के सारे फंक्शंस में इसी फाउंडेशन को यूज किया था, एंड टुडे आई एम गोना यूज दिस बिकॉज दिस इज माय होली ग्रेल. आई जस्ट लव दिस फाउंडेशन. ये ओनली पार्टीज में यूज करती हूँ. फुल कवरेज फाउंडेशन है, एंड दिस इज इन द शेड 2W2 बॉटल. Let's just shake it. काफी दिनों बाद यूज कर रही हूँ, तो let's just shake that. Now I'm gonna take a little bit on my beauty blender only because this does not come with any pump. कम ही फाउंडेशन अप्लाई करूंगी क्योंकि मुझे ज्यादा हैवी मेकअप नहीं चाहिए. अंडर आईज के पास मैं कंसीलर लगाऊंगी, तो वहां पर फाउंडेशन नहीं लगा रही, वरना केक ही हो जाता है, अच्छा नहीं लगता. ब्लेंड दिस. दिस इज अ चिट चैट गेट रेडी विद मी, बट आई डोंट नो व्हाट टू टॉक अबाउट. यू नो आई हैव नेवर डन दिस टाइप ऑफ वीडियो. अब मैं अपने नेक पे भी अप्लाई करूंगी, वरना नेक अलग और यू नो फेस अलग दिखेगा. अभी मैं साड़ी पहनने वाली हूँ, तो मुझे अभी
पता नहीं कहाँ तक एक्सपोज रहेगा, तो जितना अभी एक्सपोज है वहां पे लगा लेंगे, बाकी उससे मैं भी देख लूंगी। दिस इज द फाउंडेशन, इट्स सो नेचुरल, एक्चुअली मैट फाउंडेशन, इट गिव्स अ रियली नाइस फिनिश। ये बहुत लोग का फेवरेट है बाय द वे। लॉरियल का कंसीलर बहुत ही कम लगाऊंगी, मुझे बहुत कम चाहिए। आईलिड पे थोड़ा लगा लेती हूँ क्योंकि मुझे आई शैडो पॉपिंग चाहिए, हाईलाइट पॉइंट पे लगा लेती हूँ। एंड जैसे थोड़ी सी थोड़ा सा। नाउ टू ब्लेंड इट आई एम गोना यूज दिस ब्रश, दिस इज अ डेंस पैक्ड स्मॉल ब्रश एंड दिस इज पैक 219। मेरे सारे ही ब्रशेस एक्चुअली पैक के हैं क्योंकि मैंने पैक का ही पूरा सेट ले लिया था। इट्स अराउंड 9000 बट इट्स क्वालिटी इज सो गुड, इट्स गोना लास्ट यू अ वेरी लॉन्ग टाइम, सो डू इन्वेस्ट इन दीज ब्रशेस इफ यू वॉन्ट टू। आई एम गोना ब्लेंड दिस, यूज दिस मिरर सो दैट आप लोगों को भी दिखे क्या कर रही हूँ। तो यहाँ पे कंसीलर को ब्लेंड करूंगी। एंड गाइस एक्चुअली मैं आपसे बातें करना तो भूल ही गई। ओके, सो मैं बहुत कंफ्यूज थी कि मैं ये वीडियो शूट करूं कि नहीं, बिकॉज मेकअप तो मैं वीडियोस के लिए हमेशा करती हूं, बट दिस मेकअप इज रियली स्पेशल फॉर मी क्योंकि आज मेरी सेकेंड एनिवर्सरी है एंड फर्स्ट एनिवर्सरी पे हम अंडमान गए थे एंड इट वॉज सो गुड, ओ माई गॉड। एंड दैट टाइम मैं यूट्यूब नहीं करती थी, अगर करती हूँ तो मैं आपको ज़रूर ब्लॉग शेयर करती हूँ। एक्चुअली अंडमान के बहुत सारे फुटेजेस मेरे पास हैं तो ब्लॉग तो आराम से बन सकता है। इफ यू गाइस वांट टू सी दैट, मैं उसका भी ब्लॉग डाल दूंगी और आपको पूरी आइटिनरी बता सकती हूँ कि आपको अंडमान कैसे जाना है, कहाँ रुकना है, सब कुछ। एंड इट वॉज सो फन, ओ माई गॉड, आई कैन नॉट टॉक लेस अबाउट दैट प्लेस। इतना मजा आएगा दैट यू विल लव टू गो अगेन एंड अगेन। मुझे अब भी बोला जाए कि अंडमान चलो, आई वुड बी रेडी, ओके लेट्स गो, आई एम ऑन। को आईज के नीचे डबल लेयर लगाने की जरूरत नहीं है, फाउंडेशन देन कंसीलर, सिर्फ कंसीलर अप्लाई करो एंड योर गुड टू गो। मैं हमेशा इतना मेकअप सूट करती हूँ कि मुझे आज समझ नहीं आ रहा था मैं करूँ कि नहीं। लेट्स सी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आता है, वी कैन नहीं, डोंट नो, बट आई एम गोना डू दिस। ओके नेक्स्ट आई एम गोना यूज दिस फेस पाउडर फ्रॉम फिट मी एंड दिस इज इन द शेड मीडियम। उसी ब्रश से मैं इसको अप्लाई कर लूंगी, सिर्फ कंसीलर के जगह पे ओनली आईलिड्स पे अप्लाई करूंगी। I'm gonna do my eyebrows and I think आप लोगों ने बहुत बार देखा है मुझे आईब्रोज करते हुए एंड आई डोंट वॉन्ट टू रूइन देम टूडे, सो आई एम गोना डू दिस मिरर में देखते हुए। लेट्स सी यू आफ्टर माय आईब्रोज। फॉर माय आईब्रोज आई यूज दिस ब्यूटी आईब्रो पेंसिल। नाउ लेट्स स्टार्ट द आई मेकअप। फॉर दैट आई एम गोना यूज दिस हुडा ब्यूटी आई शैडो पैलेट। मैं और भी आई शैडो पैलेट्स यूज कर सकती हूँ, आई डोंट नो। आई एम गोना शो यू द शेड्स व्हिच आई एम गोना यूज। सो आई एम गोना फर्स्ट यूज दिस लाइट, वेरी लाइट ब्राउन शेड। I'm gonna apply it above my crease line. I'm gonna bring out a little like this. I want a cat eye look, so I'm gonna do that with the other eye. Crease line के ऊपर से apply करो और एक बहुत ही छोटा brush लिया है मैंने, you can see. इसे bring out कर दो बाहर की तरफ, okay? Like this, बहुत easy, okay? अभी इसे थोड़ा थोड़ा blend करो ताकि arch lines ना दिखे। तो या अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिपेंड करो, प्रॉपर कलर लो एंड देन ब्लेंड, ओके लाइक सो। हाँ आई एम गोना यूज अनदर ब्रश। वन मोर ट्रिक गाइस, अगर आपका ब्रश क्लीन नहीं है जैसा मेरा हमेशा नहीं होता है, तो मैं ये कौन सा मेकअप क्लीनिंग स्पॉन्ज है जो मैंने अमेजोन से लिया था, इस पर मैं इसे क्लीन कर देती हूँ। अब अगर आप जल्दी में हो और आपको क्लीन ब्रश चाहिए वही वाला, सो यू कैन
try this. Okay, now I'm gonna use this deeper brown. And इसे अपने आउटर वी पे लगाऊंगी. मैंने एक बहुत ही पॉइंटी सा स्मॉल ब्रश लिया है एंड इसे भी फेड आउट करना है लाइक दिस. एक वी शेप में इसे लगाइए एंड फेड इट आउट. This size. तो ये थोड़ा सा ऊपर लग गया, कोई बात नहीं, यूज योर फिंगर हट जाएगा. आप देख रहे हैं क्या कर रहे हैं, इतना बता नहीं सकती. फ्रीज लाइन के नीचे रखना है और आउटर वी पे लगाते हुए इसे विंग आउट करना है बाहर की तरफ. और डिप कर लेती हूँ. इतना डिप आप कुछ है, थोड़ा थोड़ा कलर लेके उसे डिप करते जाओ. अब यहाँ पे बस मैं कलर डिपॉजिट करूंगी, ब्लेंड नहीं कर रही हूँ. डिपॉजिट किया, इतना डिप चाहिए और थोड़ा. डिपॉजिट करने के बाद I'm gonna take that first brush and उस पर भी वही लाइट शेड को लेके एजेस को ब्लेंड कर देंगे. सेम मैंने इस पे भी वही किया, ब्लेंड कर दिया कलर को. आपको पूरा आईब्रो तक आई शेडो नहीं ले जाना है वरना बहुत बुरा लगेगा. तो कीप इट अ लिटिल बिलो. नाउ इट्स ब्लेंडेड. यहाँ पर वैसे भी मैं अलग शेड लगाने वाली हूँ. तो मैं यहाँ ग्लिटर अप्लाई करूंगी, इसलिए मैंने यहाँ पर एक शेड अप्लाई कर दिया लाइट ब्राउन सा, ताकि मैं इसके ऊपर जब ग्लिटर लगाऊं तो अच्छे से पॉप आउट हो. नाउ आई एम गोना टेक दिस रियली गोल्डन ब्यूटीफुल शेड ऑन दिस फ्लैट ब्रश और मैं यहाँ एक कट क्रीज की तरह से लगाऊंगी. ओके वन मोर थिंग गाइस, मेरी आईज हुडेड है तो मैं सी जब मैं अपने आईज खोलूंगी तो मेरा आई मेकअप दिखेगा ही नहीं. सो मैं थोड़ा सा इसे अपने क्रीज लाइन के अबव ले जाती हूँ ताकि मैं जब आईज ओपन करूँ तो मेरा शैडो यहाँ पर पॉप आउट हो, ग्लिटर दिखे, वरना ये दिखेगा ही नहीं. यहाँ पर मैं इसे अप्लाई कर दिया है. दिस इज इट. मैं अपना फेवरेट शेड लगाने वाली हूँ. दिस इस शेड को मैं बहुत लाइक करती हूँ. मैं अपने संगीत पे
खुद रेडी हुई थी एंड सबने बहुत तारीफ की थी एक्चुअली. सो दिस वॉज द शेड आई यूज फॉर माई इनर हाईलाइट एंड इट लुक सो ब्यूटीफुल दैट आफ्टर इट देयर इज नो गोइंग बैक. एनी फंक्शन एनी पार्टी आई नीड दिस इन माई इनर कॉर्नर्स. बहुत ही सुंदर वाइटिश थोड़ा सा ऊपर ले जाते हुए अपने इनर कॉर्नर्स पे ही ट्राई कर रही हूँ. जैसे इसमें रिफ्लेक्टिव शेड्स हैं एंड दिस शेड इज फ्रॉम हुडा ब्यूटी मर्करी रेट्रोग्रेड पैलेट. एंड इस शेड को मैं अपने यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ. आई डोंट नो व्हाट इज दिस कॉल्ड लोअर इनर कॉर्नर. आई एम क्लीन इट विद द कंसीलर ब्रश व्हिच आई यूज फॉर माय पाउडर टू. सो यू कैन जस्ट वाइप इट फ्रॉम हियर. थोड़ा सा मैं यहाँ नीचे अप्लाई कर रही हूँ. लाइन ड्रॉ कर रही हूँ. अच्छा इफेक्ट आता है. आपको ऐसे पता नहीं चल रहा होगा बट होल मेकअप के बाद आपको डिफरेंस जरूर दिखेगा. सो नाउ आई एम गोना डीपन माय आउटर वी. फॉर दैट आई एम गोना यूज दिस डीप डीप पर्पल शेड. This purple, but actually it looks black. I'm gonna just define a little bit here, a little darkness. Then add a depth. Okay. Now for the lower lash line, I'm gonna take again a flat brush. Now I'm gonna take this orangish brown shade, tap off the excess, and start applying it. Now मैं इसे आप तक ही apply करूँगी. और इसे आई शेडो के साथ जोड़ देना. नो अपर आई शेडो के साथ इसे मर्ज कर दो. गोना डू द सेम टू द अदर आई. बहुत पतला फ्लैट ब्रश है. इस पर मैं वो डीप पर्पल ऑलमोस्ट ब्लैक शेड ले रही हूँ एंड इसे ब्राउन के अंदर रखते हुए लैश लाइन को डिफाइन करना है. ओके इसे भी हाफ तक ही ले जाना है. मैं थोड़ा सा विंग आउट कर रही हूँ जैसे इस तरह से. ये आपके आईज बहुत डिफाइन कर देता है. यू कैन सी द डिफरेंस. आर्च लाइन नहीं दिखने चाहिए तो ब्लेंड इट. तो थोड़ा सा ब्लैक लिया मैंने और यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ यू नो डिफाइन के लिए थोड़ा सा. सो
वो लैशेस के बाद कुछ छुपने वाला है। नाउ तो ब्राउन शेड था, डीपन इट अ लिटिल, ब्राउन को थोड़ा डीप कर रही हूँ, उसको कुछ छुपते जाता है। अब जैसे जैसे लेयर्स लगाना शुरू करते हो बाकी पुराने लेयर्स आपको दिखेंगे छुपते। जरूरी है कि आप एक बार लास्ट में टचअप कर दो, ग्लिटर को भी टचअप करना पड़ता है। ये ग्लिटर बिकम है, आई वॉन्ट मोर ब्लिंक। सो ये रेवोल्यूशन का ग्लिटर है, ये मैं थोड़ा सा लूंगी ना यहाँ पे प्लेस कर दूँ। अब यहाँ पर क्लीन अप करना है मेरा। अगर आपको नहीं चाहिए वहां से हटा दो, बिकॉज ब्रश ट्राई करते हट जाएंगे। लेट्स जस्ट अप्लाई लैशेस नाउ। यहाँ लैशेस अप्लाई करके मैंने स्विस ब्यूटी के लाइनर से लैश बैंड को हाइड कर दिया है। नाउ मैं जल्दी नहीं करूंगी बिकॉज बहुत लेट हो रहा है मेरे हस्बैंड को भी दे दिया। मैं हल्का सा कॉन्ट्रास्ट करूंगी विद द स्कूला ब्राउन्स। फ्रस्टी ब्लश पैलेट फ्रॉम हेलिक गर्ल। सब ब्लश मुझे ऐसे भी लगाना पसंद है। फेवरेट हाइलाइटर फ्रॉम स्विस ब्यूटी हल्का सा ब्लेंड करते फिंगर और ये बहुत अच्छा ग्लो देगा आपको। हल्का सा हाइलाइटर नोज एंड टिप ऑफ द नोज पे एंड जो भी मिलेंगे ब्राउ बोन पे करूंगी।
मोर हाइलाइटर, तो यहाँ मैक का सॉफ्ट एंड जेंटल के ऊपर से, ताकि और भी ग्लो करूँ मैं बिल्कुल डिस्को बॉल की तरह। ब्लश कम लग रहा है, हाइलाइटर ब्लश को थोड़ा कम कर देता, थोड़ा सा ब्लश इस फेस ब्यूटी सॉरी के ब्यूटी के लिप लाइनर से लाइन करूंगी लिप्स को। And for lipstick, I'm gonna use this MAC lipstick in shade Dance With Me, and lip liner is K Beauty and in shade Fame. This is Dance With Me from MAC. मुझे आज एक डीप रेड लगाना था क्योंकि मेरी सारी रेड है, सो दिस इज हाउ इट लुक्स। थोड़ा सा ओवरलाइन हो गया बट इट्स लुकिंग गुड। नाउ दिस इज द कंप्लीटेड लुक। नाउ आई सी यू आफ्टर ज्वेलरी साड़ी एंड एवरीथिंग। I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. Stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it off the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch me take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all that blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too young. Die too young. 100 miles per hour, I might crash cause a good die young. Yeah, a good die young. Push it to the left. I know my
my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend in my city, cause we beat the streets. Trying to spread the wealth around the block, no, I can't keep from me. Told me I should leave. Fast or die too young, or die too young. 100 miles per hour might crash, cause good die young. Yeah, but here I come, push it to the point. Sneakers, all the boys want a picture. Foreign cars, I make bitch look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. On body in glitter. Sneakers, all the boys want a picture. Foreign cars, I make bitch look richer. Baby, I'm on cars, I make bitch look richer. Baby, I'm going home with y'all. Sneakers, all the boys want a picture. Foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Mini skirt on, take my body in glitter.